ग्राफिक्स भी कराना होगा सामने में। फाइनली गाइस हमारी टायर जो है आ चुके हैं। बहुत मजा है, मगर अभी मोबिल और टायर वो चेंज हो जाएगा ना। हाँ, तो गाड़ी एकदम हवा में बात होगी। हवा में बात होगा। तो तुम कौन सा ब्रांड सजेस्ट करता है पब्लिक को? पब्लिक को हम सजेस्ट करेंगे अपोलो टीवीएस। ऐसा क्यों? अपोलो में कटने पड़ने की गारंटी है, एमआरएफ में कटने पड़ने की कोई गारंटी नहीं है आपका। तो अभी तुम बोला 3 साल? 3 साल कटने पड़ने की गारंटी नहीं है, मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट कैसे करेंगे। अच्छा अच्छा अच्छा, ईयर अच्छा। ले लिया फुल। फिर भी लोग एमआरएफ क्यों प्रेफर करता है? ब्रांड वैल्यू। ये रही मेरी आरटीआर। इसकी जो है हालत बहुत ही ख़राब हो चुकी है। अभी मैंने गई जिससे सर्विसिंग दिया राजा के पास। सो इसका कंडीशन क्या है मैं आपको बताता हूँ, और क्या क्या चीज़ें यहाँ पर ख़राब हो चुकी है। काफ़ी दिनों से पड़ी हुई थी, कुछ बेसिक छोटी मोटी प्रॉब्लम थी जैसे शॉकर वॉकर का, और टायर तो एकदम घिस चुकी है। मैं आपको क्लोजली इसका कुछ कंडीशन बताता हूँ क्योंकि मैंने इसे काफ़ी दिन से चलाया नहीं था, और एक ही तरह का बाइक चलाते चलाते गाइस मैं बोर भी हो चुका हूँ। तो मैंने सोचा कि इसको अभी बनाते हैं। ये गाइस इसकी देख रही हो, टायर जो है आगे की और पीछे की दोनों घिस चुकी है। क्या क्या प्रॉब्लम था राजा? इसमें बहुत सारा प्रॉब्लम था। जैसे पहले तो जैसे कि इसका हैंडल का डिस्टर्ब था, डिस्क बॉकेट का डिस्टर्ब था, हाँ, सेल्फ में डिस्टर्ब था, बैटरी में डिस्टर्ब था। अभी कितना कुछ काम हो गया है? सब काम हो गया है, खाली मोबिल चेंज करना है और दोनों टायर चेंज करना है। ठीक है। मोबिल कौन सा लगा है? मोट्यूल वाला ना? हाँ, मोटूल ले आएंगे, मोटूल बन रहेगा। टायर भी चेंज कराना पड़ेगा ना? टायर भी चेंज करना ही होगा। टायर प्रूफ लेने गया है। टायर, ये पीछे का टायर का कंडीशन, ये काफ़ी सालों से मैंने चलाया, लगभग 4-5 साल से चलाया, क्योंकि ज़्यादा मैंने इसे यूज़ नहीं किया। और इससे फटाफट इसे एकदम कंप्लीट कंडीशन में लाते हैं, फिर इसे जो हम लोग गाइस चलाएंगे मस्त। सो अभी हम लोग इसको टायर खोलेंगे, टायर खोल कर मार्केट लेके जाएंगे। सो राजा भाई का दुकान है गाइस, राजा ऑटोमोबाइल, दीपूपाड़ा, शाहीगादा रोड, रेल पर। अगर आपको भी सर्विसिंग रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम हो तो आप इस भाई से कांटेक्ट कर सकते हो। मैं जनरली अपना बाइक इसी के पास देता हूँ। यानी कि व्हील और रियर व्हील दोनों खोली जा रही है, दोनों को लेके हम लोग साथ में जाएंगे टायर खरीदने। एक्चुअली ज़रूरत टायर खरीदने की नहीं है, टायर खरीदने के बाद जो है ट्यूबलेस टायर में फिटिंग्स कराना पड़ता है क्या? तो फिटिंग्स हम लोग कहीं और से कराएंगे, और मतलब टायर खरीदेंगे कहीं और से, फिटिंग्स करेंगे। आज हम लोग कहाँ से टायर खरीदने वाले हैं? तुमको क्या पता कहाँ से टायर सस्ता में मिलता है बढ़िया? देखिए 10 टायर, राजा टायर का बगल में एक 10 टायर, उसका रेट भी रीजनेबल है। तो मेरे जान पहचान में एक है भाई जे जैक्सन, उससे भी ले सकते हैं, और एमआरएफ शोरूम से भी ले सकते हाँ, हैं। वो भी ले सकते हैं। तो आई होप कि जे जैक्सन जो हमें जो सस्ते में मिल जाएगा टायर, एमआरएफ का दोनों, आगे का पीछे का। और ये पीछे वाली टायर गाइस मैं बहुत सालों से चला रहा हूँ, लगभग 2014 और लगभग 7 साल से मैं इसे टायर चला रहा हूँ। एक बार पंचर हो गया था, फिर अंदर में मैंने इसे ट्यूब डलाया और इसे मैंने काफ़ी घिसाया। सो फाइनली आज चेंज कर रहा हूँ इतने सालों बाद, क्योंकि बाइक जो है अब इसका चाल मेरा चेंज हो चुका है, तो इसीलिए टायर फाइनली चेंज हो रही है। और इस बाइक को मैंने काफ़ी दोस्त ने बोला कि इसे बेच देने के लिए, बट इसके साथ मेरी जो है कॉलेज की काफ़ी सारी मेमोरीज़ जुड़ी हुई हैं, इसीलिए मैं इसे बेचता नहीं। और इसका राइडिंग पोस्चर भी काफ़ी सही है, माइलेज भी ठीक ठाक है, और स्पीड भी बहुत अच्छा है। गाड़ी बहुत लाइट वेट है और रोड ग्रिप भी बहुत बढ़िया है। तो इसीलिए गाइस मैं इस बाइक को नहीं बेचता, खास करके इसके साथ जो है काफ़ी अच्छी मेमोरीज जुड़ी हुई है। ग्राफिक्स भी कराना होगा सामने में। संजय तो करता है। कौन संजय? बीबी कॉलेज के बगल में संजय नहीं है? अच्छा वो वाला, वाला। अच्छा वो भाई साहब, थोड़ा बहुत ग्राफिक्स करवा देना होगा। देखा कैसा लगा? गाड़ी चलाने में बहुत मजा है, मगर अभी मोबिल और टायर वो चेंज हो जाएगा ना। हाँ, तो गाड़ी एकदम हवा में बात होगी। हवा में बात होगा एकदम हवा में। गाड़ी का चाल इतना में बढ़िया है कि इसका जैसा गाड़ी भी है ही नहीं कोई। ऐसे बेचने जाएंगे ये वाला बाइक तो कितना तक मिल जाएगा हमको? बेचने चाहिए तो 20,000 मिलेगा। तो बताओ 20,000 कोई मतलब है? 20,000 इतना ऐसे ही, इससे अच्छा बहुत सही है भाई। अभी नया बाइक खरीदने जाएगा तो कम से कम 1.5 से 2 लाख, 1.5-2 लाख रुपये लग ही जाएगा। इससे अच्छा भाई बहुत सही है। इसी में खर्चा कीजिए ना, गाड़ी पानी हो जाएगा। हाँ सर बोलिए। ये कौन मोबाइल है आपका? ये वाला S23 अल्ट्रा क्वालिटी सही लग रहा है? हाँ बढ़िया लग रहा है। हम लोग अभी चलते हैं गाइस इस वाले बाइक पे, 2 टायर लेके चलते हैं, टायर लेके आते हैं और कहीं फिटिंग भी कराते हैं। हो गया ना, चलते हैं फिर।
गाइस अजमानी मोटर्स हम लोग आ चुके हैं, तो चाहिए था हमें थोड़ा सा इंजन ऑयल। कितना प्राइस है भैया? ये आपका एमआरपी है 540। मेरा कितना पड़ेगा? हाँ 490। 490। अच्छा कूपन ऊपर निकालता है ना? 50 कूपन निकाल के दिखाइए कितना कितना कूपन निकल रहा है। मेरा नया मतलब पहले जनरली मैं तो मोटूल का यूज़ करता था, चेन ल्यूब और चेन क्लीनर। तो भैया ने एक छोटा सा मुझे दिया, और छोटा होने से क्या इजीली कैरीबल होता है, इजीली कैरी किया जा सकता है। तो ये 180 का पड़ा मुझे। इसमें एक चेन ल्यूब और चेन क्लीनर, इसे यूज़ करते देखते हैं किस तरह का परफॉर्मेंस देता है। कितना का कूपन निकला? 50 रुपये का। तो पहले 10-20 का निकलता था, अभी 50 निकल रहा है, वो भी QR के साथ। और ये कैप में आता था, पहले अंदर में डिप किया हो रहा था। अभी कैप के अंदर में सही है, ताकि इजीली निकल जाए। कितना हो गया भैया टोटल? टोटल आपका वो 650। चलिए थैंक यू। हाँ स्टार्ट करो एक बार। तो यहाँ पर गाइस मैंने जो है इसको ल्यूब भी कर लिया, थोड़ा सा ल्यूब गाइस यहाँ पर लगा लिया हम लोगों ने। साइड जो है थोड़ी अच्छी चलेगी अब। तो वापस से गाइस हम लोग जो है रघुवीर टायर आ चुके हैं टायर लेने के लिए, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा टाइम ले रहा था। टीवीएस का सामने जैसे का बोर्ड लगा ना, टीवीएस के सामने बटन है। अच्छा फाइनली गाइस हमारी टायर जो है आ चुकी है। इसको पकड़ो, नाइलो ग्रिप जैपर। कितना लगेगा तेरे लिए? लगा देंगे हम 1980 टोटल से पीछे का, सामने का लगा देंगे तेरे लिए 1680। टोटल कितना हो गया? टोटल हो गया तेरा 1980 प्लस 1680, 3660। 3660। गारंटी वारंटी कुछ? 3 साल। 3 साल। ठीक है भाई। मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट का कुछ नहीं होगा हमारी कंपनी से। ऐसे तुम कौन सा ब्रांड सजेस्ट करता है पब्लिक को? पब्लिक को हम सजेस्ट करेंगे अपोलो, टीवीएस। ऐसा क्यों? अपोलो में कटने पड़ने की गारंटी है, हमारे में कटने पड़ने की कोई गारंटी नहीं है आपका। तो अभी तुम बोला 3 साल। 3 साल कटने पड़ने की गारंटी नहीं है, मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट कैसे करेंगे? अच्छा। ईयर ले लिया फुल। फिर भी लोग MRF क्यों प्रेफर करता है? ब्रांड वैल्यू, ब्रांड हो गया ना एक। ब्रांड हो गया, इसीलिए तो हमारा का शेयर का दाम 80-90 हज़ार का है एक शेयर। बाकी सब आदमी लोग नहीं खरीदते, इसीलिए उसमें ऑफर ज़्यादा है। अपोलो C8। चलो मेरा कितना हो गया? 3660। टायर गाइस हम लोगों ने जो परचेज कर लिया, अब यहाँ पर जो है फिटिंग करना पड़ेगा। फिटिंग करने के बाद हम लोग गैरेज लेके जाएंगे, फिर वहाँ पे टायर जो है बाइक पे फिटिंग किया जाएगा। बहुत ज़्यादा है, तब तक हम लोग जो है गाइस शुगर कैन का जूस पियेंगे थोड़ा देर तक, जब तक हमारी टायर ये वाली रेडी हो जाती है। टायर सस्ता लिया ना भाई, इसीलिए हम इसके पास आए। नहीं रेट ठीक ही है इसका, वाकई में 21 रुपये दाम है, ज़्यादा हम लोग करेंगे तो 2000 का करेगा। अभी अच्छा शोरूम में कितना लेता है लगभग? शोरूम में तो देखिए हमारे का है वो तो मोटा मोटी ठीक है। आपको दोस्ती यारी में दे दिया वो और उसको अगर हम पता पंचर बना नहीं आएगा। हाँ पंचर बना नहीं आइएगा। अच्छा यहाँ पंचर ही बन जाता है क्या? पंचर बनाने के लिए पता है मनोज जाते हैं, मनोज वहाँ पर एक भैया है वो खोल के बनाता है। कितना लेते हैं भैया पंचर बनाने का? एक 80 रुपये लेते हैं। हम वहाँ पर जाकर 100 रुपये दे के आते उतना दूर भाई। अभी उसमें डिस्काउंट भी है, जैसे 2 को निकले तो डिस्काउंट कर देगा, तो डिस्काउंट कर देता है ना 2 को। अरे 2 को अभी मेरा यार R1 से 2 पंचर निकला अभी थोड़ा देर पहले। 2 चलिए 2। तो ये व्हील में ऑरेंज कलर में लगभग मैंने ये भी लगभग 10 साल पहले 13-14 साल 2013-2014 जब मैं डिप्लोमा सेकेंड ईयर में पढ़ा तो ये करवाया था। अभी भी इसका कलर क्वालिटी में मतलब जैसे कि वैसा ही है, थोड़ा बहुत हो सकता है फेड हुआ होगा बट कलर कहीं से छूटा नहीं। तो ये अब ऑरेंज जो है दिखने में सही लग रहा है, इसको मैं फिर से ब्लैक करवा लूँगा। ओह सही है गुरु, मशीन से ओपन हो गया ना। बहुत दिन से सटा हुआ भाई, थोड़ा दिक्कत है। पुरानी वाली टायर जो है निकल चुकी है, अब इसमें अपना ब्रांड न्यू MRF का टायर इंस्टॉल किया जाएगा। सिलेक्शन है इसमें एक जो है गाइस ट्यूबलेस टायर लगाने पे आपको ट्यूबलेस टायर का जो है बल्ब लगाना होता है, तो इसमें ओरिजिनल जो है बल्ब लगाया गया। क्या कौन सा गम दिखाओ एक बार। अच्छा अब लग जाएगा टायर सही से। तो कम बोलेगा? कम बोलेगा। ये क्या लगा रहा भाई?
क्यों? ग्रिप बैठने के लिए, ताकि ग्रिप बैठे और वैक्यूम मतलब सही से हवा ना निकले इसलिए। लीक ना हो, लीकेज ना हो, और ये जो है ग्रिप सही से पकड़ लेगा तो कहीं भी जो है वैक्यूम निकलेगी नहीं और सही तरीके से इसका एयर प्रेशर बना हुआ रहेगा। ठीक ठीक। हाँ ताजन भाई, हाँ बात हो रहा ताजन भाई, समझे वो बोल रहे हैं ना कि ब्लू। अब ये गाइस इसका रियर टायर हालत देख रहे हो गाइस, रियर टायर की है और इसे मैंने जो काफ़ी अच्छी टाइम तक इसे चलाया। ये ना तो रास्ता करना है, गाड़ी हम दे दिए तो बोलते हैं कि कहाँ बोलते हैं चलता है ना, ऐसा बोले लेकिन कुछ बोलेगा यहाँ पे तो बाहर में गाइस लगभग जो है 42 डिग्री का टेम्परेचर है, तो गर्मी गाइस आज भी जो है काफ़ी ज़्यादा है। और आज जो है गाइस मद्रासी ढाबा अभी बंद चल रही है, नहीं तो आज हम लोग यहाँ पर लंच या फिर ब्रेकफास्ट या फिर लंच जो भी है कर लेते हैं, बट मद्रासी ढाबा अभी लगभग और कुछ दिनों तक बंद रहेगी। कहाँ आज हुआ भाई? ये शाम तक लगा देगा ना राजा? हाँ कल तक रेडी कर देंगे। ठीक है, फिर शाम को आते हैं हम। हाँ जी शाम में ये 5 बजे लगा के रख देना, सेट कर देना, जो भी दिक्कत होगा देख लेना, मोबिल वोबिल सब चेंज कर देना। ठीक।